हाय फ्रेंड्स, मैं रूबी गंगवार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बनाएंगे बथुए की यम्मी कचौड़ियाँ। ये बहुत ही क्रिस्पी लगती हैं, बहुत ही अच्छी लगती हैं। आप भी ट्राई कीजिए। हाँ फ्रेंड्स, इसे बताने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे मेरी रेसिपी आपको मिलती रहे। आइए देखते हैं इसके लिए हमें क्या चाहिए। इसके लिए 250 ग्राम बथुआ लिया है, हमने साफ करके धो लिया है। और 400 ग्राम आटा लिया है गेहूं का। एक हरी मिर्च ली है बारीक कटी हुई। हाफ चम्मच अजवाइन ली है। एक चुटकी हींग ली है। नमक लिया है स्वाद अनुसार। सबसे पहले हम बथुआ को बॉईल करेंगे हल्का सा। इसके लिए गैस ऑन करेंगे और इसमें बथुआ रखेंगे बॉईल होने के लिए। अब इसमें 1 कप पानी डाल के इसे बॉईल करेंगे। बथुआ बॉईल हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे और उसे ठंडा होने देंगे। फिर इसे जार में पीसेंगे। बथुआ ठंडा हो गया है, अब इसे जार में इसे पीस लेते हैं। बथुआ का पेस्ट तैयार हो गया है, इसे हम हाथों में निकाल लेंगे। इसमें आटा गूंदेंगे। इसमें अब आटा ऐड करेंगे। अब इसमें अजवाइन, हींग और नमक और हरी मिर्च और थोड़ा सा तेल 2 चम्मच। अब अच्छे से इसे गूंदेंगे। अब इसे अच्छे से मिलाएंगे। यदि लगे इसमें पानी ऐड करना है तो थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। अच्छे से गूंदेंगे। बस बथुआ की कचौड़ी के लिए सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है हमने। अब हम कचौड़ी तलने के लिए एक कढ़ाई में तेल गर्म होने रख देते हैं और दूसरी साइड हम लोइयां बनाएंगे। अब इस तरह से हम लोइयां बना लेंगे। जितनी बड़ी हम कचौड़ियाँ बनाना चाहें उस हिसाब से सारी लोई बना के रख लेते हैं। इस तरह से सारी लोइयां बना के रख लेंगे। अब इन्हें बेलेंगे एक करके। अब पट्टे पे हल्का सा ऑयल लगा लेंगे और इसे बेलेंगे। इस तरह से हम सारी बथुए कचौड़ी बेल के तैयार कर लेंगे। इस तरह से हमने बेल ली है सारी। अब तेल भी गर्म हो गया है। अब तेल में डालते हैं, सेकेंगे। अब इसको पलट देंगे, दूसरी साइड सेकेंगे। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। अब इसे निकाल लेते हैं। अब इसे निकाल लेंगे। इसी तरह और सेकेंगे कचौड़ियाँ। इसी तरह से और बना लेंगे हम कचौड़ियाँ बथुए की। दोनों साइड सेक लेंगे। इसे भी निकाल लेंगे। गर्मा गर्म बथुए की कचौड़ी तैयार है। ये बहुत ही यम्मी और बहुत ही क्रिस्पी बनी है। इन्हें आप भी ट्राई कीजिए। यदि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। थैंक यू, बाय बाय।